दोस्तों, पटरू का पेट जब कम नहीं पड़ता है तो उसे अस्पताल लेकर जा रहे होते हैं। तभी पटरू की अम्मा रास्ते में एक आदमी को रोटी बेलते हुए देखती है तो उसे एक विचार आता है और वो उस आदमी को दूर फेंक देती है और पटरू को लिटा देती है और डंडे से पटरू का पेट बेलने लगता है। तो बेलते बेलते अब्बा के दोनों हाथ घायल हो जाते हैं और डंडा भी घिसकर डंडी हो जाता है। लेकिन पटरू का पेट तब भी कम नहीं पड़ता है। तब पटरू को एम्बुलेंस पर लिटाकर अस्पताल जा रहे होते हैं। तभी एम्बुलेंस की एक पहिया गड्ढे में गिर जाती है और फंस जाती है। फिर पटरू का अब्बा जोर से ताकत लगता है तो आधी एम्बुलेंस अलग हो जाती है और पटरू वहीं पर गिर जाता है। फिर भागता हुआ वापस जाकर पटरू को उठाकर लाता है और अस्पताल में भर्ती करता है। अगला भाग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।